Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear students, आज हम क्वेश्चन नंबर 3 करने जा रहे हैं. टेक्स्ट का जो है क्वेश्चन नंबर 3 वो है Why do we often sneeze when we inhale a lot of dust-laden air? क्वेश्चन समझने की कोशिश करो पहले. हम अक्सर क्यों छींकते हैं जब हम ये डस्ट से भरा हुआ एयर जो है, डस्ट यानी कि गंदा एयर जो है, पॉल्यूटेड एयर है, पॉल्यूट किससे है, डस्ट से हुआ है, तो वो हम अपने नाक से लेते हैं जब हम इनहेल करते हैं. तो वो यम साथ गंद हवा जो नस्त किन निवा पानी नस्त किन निवा अक्सर बेशतर इस तरह का स्नीज करें कि हमें छींक आती है. तो ऐसा क्यों होता है? इसका आंसर जो है, when dust particles enter our nostrils यम साथ उसी एयर से इस कंटिन्यूअसली ऐसा इनहेल करा इस नस्त किन निवा पानी नस्त किन निवा मुनाक वाले किन अगर अत एयरस मजन अगर अत हवास मजन अगर अत मजन आसन डस्ट पार्टिकल्स आसन, ठीक है, it triggers a message to the brain. नस्ति पे सुध तो ऐसे पोरमोत तो nervous through message गसा brain तो brain पे बाकी body parts तो ऐसे message बाता या ये पर गसा sensory and motor nerves वगैरह जो है. तो यम साथ यम dust particles आए नस्ति मास गसा ऐसे पर गसा message brains message गसा यानी कि something is wrong, कुछ प्रॉब्लम है. तो द ब्रेन इंस्ट्रक्ट्स द नेजल चैम्बर, ब्रेन वापस सोजा मैसेज अथ नेजल चैम्बर्स वापस मैसेज सोजा सा टू इनिशिएट स्नीज यानी कि कर से आप छींको. तो यम साथ डस्ट पार्टिकल्स नकवायर मासिक गसा नस्ते मासिक गसा थ्रू एयर. तो अट मैसेज गसा टू ब्रेन से एयर साफ के डस्ट पार्टिकल, तो कुछ करने की जरूरत है. तो ब्रेन से तुरंत और चलत वापस आ जाती है मैसेज नेजल चैम्बर तक, आप स्नीज करो यानी कि आप छींकना शुरू कर दो, तो छींक आती है. दिस इज अ मेथड टू रिमूव द अनवांटेड डस्ट पार्टिकल्स फ्रॉम द नॉस्ट्रिल्स. तो यह मेथड यह तरीका से यम साथ हेकान पन ये अनवांटेड सबस्टेंसेस जो है गर्द नत पा ये बेमार ये कित पे नस्त मजन नमो नॉस्ट्रल मजन वापस कड़ित दूर छेकित वापस कड़ित. तो दिस इज अ मेथड टू रिमूव द अनवांटेड पार्टिकल्स फ्रॉम द नॉस्ट्रल्स. स्नीजिंग इज अ टाइप ऑफ डिफेंस. तो तेल वो स्नीजिंग इज अ टाइप ऑफ डिफेंस मैकेनिज्म यूज्ड बाय आवर बॉडी. इम्यून सिस्टम डिफेंस मैकेनिज्म बट सह अलग डिफेंस मैकेनिज्म कितन तक तो WBCs वगैरह इम्यून सिस्टम एक अलग चीज़ है और ये एक अलग चीज़ है. ये फिजिकल मेथड है यहाँ पे. तो तेल वो सीधे डिफेंस मैकेनिज्म एज एक्ट करा. तो इस बॉडी नेजल चैम्बर, ठीक है. थैंक्स.